खांसी आमतौर पर हानिरहित होती है, लेकिन अपने बलगम में खून देखना, जिसे हेमोप्टीसिस कहते हैं, इसे कभी भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। यह एक चेतावनी संकेत है कि आपके फेफड़ों या एयरवेज में कुछ गंभीर हो सकता है। फेफड़ों से निकलने वाला खून आमतौर पर चमकीला लाल और झागदार होता है, जबकि पेट से निकलने वाला खून गहरा और कॉफ़ी ग्राउंड्स जैसा दिख सकता है। आपकी खांसी में थोड़ी सी भी खून का मतलब है कि आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए। यह लक्षण एक छोटी सी फटी हुई रक्त वाहिका से लेकर जानलेवा बीमारी तक कुछ भी संकेत दे सकता है। इसके ठीक होने का इंतजार न करें। शुरुआती मेडिकल अटेंशन बहुत ज़रूरी है। खांसी में खून आने को अपने फेफड़ों के लिए आग के अलार्म की तरह समझें। तुरंत कार्रवाई से बेहतर नतीजे और मन की शांति मिल सकती है। कई स्थितियां आपको खून की खांसी का कारण बन सकती हैं। टीबी, ट्यूबरकुलोसिस, ब्रोंकाइटिस और निमोनिया आम कारण हैं, खासकर धूम्रपान करने वालों या क्रोनिक फेफड़ों की समस्याओं वाले लोगों में। फेफड़ों का कैंसर एक और गंभीर कारण है, क्योंकि ट्यूमर रक्त वाहिकाओं को खराब कर सकते हैं। छाती में शारीरिक चोट या पल्मोनरी एम्बोलिज्म, फेफड़ों में रक्त का थक्का भी रक्तस्राव का कारण बन सकता है। प्रत्येक कारण के लिए एक अलग उपचार की आवश्यकता होती है, इसलिए डॉक्टर का निदान आवश्यक है। खुद से निदान न करें और न ही इस लक्षण को नज़रअंदाज करें। एक हेल्थ केयर प्रोफेशनल को अपने अगले कदमों का मार्गदर्शन करने दें। खांसी में खून आने के साथ कुछ लक्षण हों तो आपको इमरजेंसी केयर की ज़रूरत है। तेज़ बुखार, तेज़ी से वज़न कम होना या सांस लेने में गंभीर तकलीफ, ये सभी खतरे की घंटी है। लगातार छाती में दर्द या हफ्तों तक खांसी रहना, खासकर खून के साथ, भी चिंताजनक है। अगर आपको कुछ चम्मच से ज़्यादा खून आता है, थक्के दिखते हैं या खून 3 दिनों से ज़्यादा रहता है, तो तुरंत मदद लें। जल्दी पहचान आपकी जान बचा सकती है। लक्षणों के बिगड़ने का इंतज़ार न करें, तुरंत जांच करवाएं। आपकी सेहत इसके लायक है। आपका डॉक्टर शारीरिक जांच से शुरुआत करेगा और कारण जानने के लिए चेस्ट एक्सरे या सीटी स्कैन का आदेश दे सकता है। कभी-कभी आपके फेफड़ों के अंदर देखने के लिए ब्रोंकोस्कोपी की आवश्यकता होती है। उपचार निदान पर निर्भर करता है। संक्रमण के लिए एंटीबायोटिक्स, थक्कों के लिए ब्लड थिनर या कैंसर के लिए अधिक उन्नत देखभाल। मुख्य बात यह है कि मूल समस्या को जल्दी से ठीक किया जाए। भविष्य की समस्याओं को रोकने के लिए धूम्रपान से बचें, वायु प्रदूषण के संपर्क को सीमित करें और स्वस्थ आहार लें। हाइड्रेटेड रहें और नियमित जांच करवाएं, खासकर यदि आपके पास जोखिम कारक हैं। खांसी में खून आना गंभीर है, लेकिन तुरंत कार्रवाई और स्वस्थ आदतें बहुत बड़ा फर्क कर सकती हैं। अपने फेफड़ों का ख्याल रखें, वे आपका ख्याल रखते हैं।